हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपनी वॉशिंग मशीन की क्लीनिंग कि मैं किस तरह से क्लीनिंग करती हूँ। वैसे तो वॉशिंग मशीन की क्लीनिंग है कई तरह से होती है, बट सबका करने का तरीका कुछ ना कुछ अलग होता ही है। और ये है मेरी वॉशिंग मशीन LG की है और ये है 6.5 kg की, और ये टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, फुली ऑटोमेटिक है। तो इसी की क्लीनिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो क्लीनिंग कई तरह से होती है वॉशिंग मशीन की, पानी से भी वॉश कर देते हैं, बट मैं ऐसा समझती हूँ कि ये जो फुली ऑटोमेटिक मशीन है इसे पानी से वॉश करना ठीक नहीं है, क्योंकि ये डेलिकेटेड होती है वॉशिंग मशीन। सेमी में तो आप कर दीजिए, बट इसमें ठीक नहीं है करना इस तरह से। तो मैं जो है एक तो इसको टाइम टू टाइम क्लीन करती रहती हूँ, दूसरा ये है कि इसको मैं ड्राई क्लीनिंग कर देती हूँ अगर मुझे कहीं दिखती है। और बहुत सारी जगह इसमें ऐसी होती है, जैसे ये कॉर्नर वगैरह हैं, इनमें क्लीनिंग अच्छे से नहीं हो पाती क्योंकि हमारा हाथ नहीं पहुँचता। तो बेसिकली मैं क्लीनिंग करती रहती हूँ कुछ दिनों में, क्योंकि आजकल कॉलिन है और इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं मार्केट में अवेलेबल है जिससे क्लीन करना बहुत ईजी हो जाता है। तो मैं कैसे क्लीनिंग करती हूँ, बस मैं वही आप लोगों के साथ आज शेयर कर रही हूँ। जो डीप डस्ट है आप देख सकते हैं, ये आप देखिए कितना, ये देखिए आप। तो बस यही क्लीनिंग आज हमें करनी है। ऑलमोस्ट क्लीन है, बट जो कि मैं आपको बता रही हूँ, ये अंदर जो पार्टिकल हैं, जो इसके गैप्स हैं, इनमें काफ़ी गंदगी जमा हो गई है और ये हाथ से नहीं हो पाएगी क्योंकि यहाँ हमारा ना तो फिंगर जा सकती है ना हाथ, तो बस किसी टूल्स या किसी चीज़ का हमें यूज़ करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा गंदी नहीं है क्योंकि टाइम टू टाइम जैसे ही मुझे टाइम मिलता है मैं इसकी क्लीनिंग करती रहती हूँ। बट जो भी है ब्रश है, अगर आपके पास रिजेक्टेड कोई ब्रश है या पर्सनली भी इसके लिए एक ब्रश को बना के रख सकते हैं, क्योंकि टाइम टू टाइम हमें क्लीन करना ही है, क्योंकि यहाँ पर हमारी फिंगर नहीं जा सकती है। तो फिर हमें ये है टूथब्रश और ये है कलर ब्रश, तो इनका हम यूज़ करेंगे। तो इसको मैं इससे क्लीन कर दूँगी, आप लोग देख ही सकते हैं। ये देखिए इसके जो ब्रिसल्स हैं ना, इसको एकदम क्लीन कर देंगे। पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे क्योंकि जो भी गंदगी है वो नीचे जाएगी, तो फिर वो इसको गंदा कर देगी। तो बस पहले हम करेंगे इसका यूज। और ब्रश को आपको गीला नहीं करना है। अगर आप ब्रश को गीला कर लेंगे या वॉशिंग मशीन गीली होगी तो जो डस्ट है वो ब्रश से या वॉशिंग मशीन से चिपक जाएगी, तो वो इजीली क्लीन नहीं होगी। तो कोशिश करिए जब भी आप क्लीनिंग करें तो वॉशिंग मशीन आपकी सूखी हो, ड्राई हो, और जहाँ कहीं भी आपको नीड लगती है कि आपको वहाँ पर गीला कपड़ा या ब्रश को गीला करना है तो कीजिए, अदरवाइज सूखी वॉशिंग मशीन में ही कीजिए। तो आप देखिए मैं जिसमें करूँ तो डस्ट जो है वो सूखी हुई है, तो काफ़ी इजीली निकल रही है। ये पूरा क्लीन हो गया है ऊपर वाला पोर्शन, ये देखिए क्लीन कर दिया है। और बाद में थोड़ा सा टचअप करूँगी कपड़े से। नीचे वाला पोर्शन है ये वाला, इसमें काफ़ी गंदगी भरी हुई है। तो डेली बेसिस पर हम पूरी वॉशिंग मशीन को क्लीन कर देते हैं, मोटा मोटा कर देते हैं, बट डीप क्लीनिंग डेली होना पॉसिबल भी नहीं है। तो वीक में 15 दिन में, महीने भर में अगर आपको टाइम मिलता तो कर दीजिए। वैसे जल्दी जल्दी कर देंगे तो काफ़ी गंदगी जमा नहीं होगी, तो आपको ज़्यादा एफ़र्ट्स नहीं करने पड़ेंगे। और मेरा मानना ये है किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा गंदी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो उतना ही टाइम ले लेती है, काफ़ी आपकी मेहनत है वो बढ़ जाती है। उससे अच्छा ये है टाइम टू टाइम आप उस चीज़ को क्लीन करते रहिए, तो आपकी चीज़ भी क्लीन रहेगी, मैनेज रहेगी, और आपको इतनी प्रॉब्लम भी नहीं हो। काफ़ी गंदगी है, मैंने आपको दिखाई भी थी, तो बस अब इसको क्लीन करना है। जहाँ ब्रश की नीड है वहाँ ब्रश का यूज़ करिए, जहाँ ये नहीं जा सकती है कलर ब्रश वहाँ टूथब्रश का यूज़ कर लीजिए। ये देखिए आप, एक बार फिर मैं आपको दिखाऊँ, ये देखिए कितनी गंदगी निकल रही है। और ये देखिए ये फिंगर से, हैंड से, और अगर आप कपड़ा भी यूज़ करते हो तो उससे, ये कपड़ा है इसका यूज़ करूँगी मैं। तो ये आप देख रहे हैं ना, ये पार्ट, इसमें ना तो ये प्रॉपर जा पा रही है और ना ये जा पा रही। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये ब्रश है ना,
ये भी नहीं जाएगी ये, और इसके अंदर घुसा देंगे। ये देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ। निकल भी गया ना। जो आप अंदर गंदगी देख रहे हैं, ये भी जो मैंने क्लीन किया है वो वापस से इसमें गिर गया है, तो उसको क्लीन करूँगी मैं अभी। वैसे तो क्लीन ही थी। ये देखिए मैं आपको दिखाऊँ, ये आप देख रहे हैं, ये जो निशान है इनमें ब्रश से अच्छे से साफ़ हो जाएगा, वैसे नहीं हो सकता है। और ये कोना आप देख रहे हैं, ये वाला, ये देखिए इसमें भी गंदगी है, तो इसको भी इससे हम क्लीन कर देंगे। और इसके पीछे ये देखिए आप कितनी गंदगी निकल रही है, क्योंकि यहाँ ब्रश ही जा सकता है, हाथ में नहीं जा सकता है। ये देखिए आप ब्रश से कोने कोने की सफाई कर सकते हैं। और ये है, देखिए इसमें ये भी मैंने कुछ टाइम पहले क्लीन किया है, क्योंकि ज़्यादा गंदा नहीं है। और आप देख सकते हैं ये कुछ दिनों की ही गंदगी है, अभी करीब 1 हफ़्ता पहले मैंने इसको 1 वीक पहले ही क्लीन किया। और आप देखिए कुछ ही दिनों में इसमें कितनी गंदगी। अगर आप इसे टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करेंगे तो ये पूरा चौक हो जाएगा। उतना ईजीली निकल रहा है, ये नहीं निकलेगा। ये देखिए इसको मैंने क्लीन किया है। और ऐसे ही इसको हमें यहाँ से पुल करना है, इस जगह से। ये देखिए है गंदगी। तो ये जो कपड़े के रेशे हैं ना, वो सब इसमें फंस जाते हैं। आप ये 2 पाइप देख रहे हैं, ये है गर्म पानी जो भी यूज़ नहीं करे, और इसमें जा रहा है नॉर्मली डेली बेसिस पर जो पानी यूज़ करते हैं वो। तो इसको भी क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें लगा हुआ है एक महीन सा जाली यानी कि नेट। और टाइम टू टाइम अगर हम क्लीनिंग नहीं करते तो वहाँ पर काफ़ी गंदगी और डर्ट जमा हो जाती है। उससे क्या होता है, आपका जो पानी का फ़्लो है वॉशिंग मशीन में जब कपड़े वॉश होते हैं वो काफ़ी कम हो जाता है। और अगर आप नहीं करेंगे तो एक हद के बाद वो रुक जाएगा, बहुत कम पानी आएगा। पानी को बंद करने के बाद अभी तो इसमें ज़्यादा गंदगी नहीं है, क्योंकि कुछ दिन पहले ही मैंने क्लीन किया था। बट यहाँ देख रहे हैं, यहाँ काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है, जिससे पानी नहीं जा पाता, ये चौक हो जाता है बिल्कुल। इसको ब्रश से पानी के नीचे आप क्लीन कर सकते हैं। तो हम अंदर जो भी गंदगी है इसको कपड़े से ऐसे क्लीन कर देंगे। देखिए एकदम क्लीन हो गई है, शाइन कर रही है वॉशिंग मशीन। और इस तरह से आप भी अपनी वॉशिंग मशीन को न्यू ब्राउन कर सकते हैं और सालों तक नहीं रख सकते हैं। एकदम क्लीन। मैं आपको दिखाऊंगी, देख रहे हैं आप, यहाँ पर गंदगी थी और इसका ग्लास एकदम क्लीन। और इसी तरह हम वॉशिंग मशीन की टब क्लीनिंग भी कर सकते हैं। ऊपर की टब क्लीनिंग करने के बाद टब क्लीनिंग भी मंथ में 1 बार ज़रूरी है। उसके लिए आपको इसको ऑन करना है और उसके बाद में ये जो प्रोग्राम है इससे हमें टब क्लीनिंग, आप ये देख सकते हैं, शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा है अच्छे से, ये रहा, ये टब क्लीनिंग है, हमें इस पर जाना है। ये देखिए वो हम जाएंगे, ये प्रोग्राम वाला जो बटन है इसको हम पुश करेंगे और इस तरह से हम जाएंगे टब क्लीनिंग के लिए। देखिए ये हो गया, ये जो है स्टार्ट पुश, इसको हम पुश कर देंगे। ये देखिए तो आपकी टब क्लीनिंग स्टार्ट हो जाएगी। और टब क्लीनिंग के लिए वैसे तो एक पाउडर आता है जो कंपनी आपको प्रोवाइड कराती है, बट अगर आपके पास वो नहीं है तो आप, पानी आ रहा है ना, ये
क्योंकि ऊपर की सफाई हम लोग कर देते हैं, बट जो वॉशिंग मशीन है उसके अंदर की सफाई होना भी बहुत ज़रूरी है। अगर वो कंपनी का पाउडर नहीं है आपके पास तो आप इसमें डिटर्जेंट पाउडर भी डाल सकते हैं और साथ में खाना सोडा भी डाल सकते हैं। ये जो पानी इसमें फिल होगा इसके अंदर और आपकी टब क्लीनिंग हो जाएगी। थोड़ा टाइम टेकिंग है, थोड़ा टाइम लेता है टब क्लीनिंग होने में। तो जिन लोगों को नहीं पता है, जिन्होंने नई वॉशिंग मशीन की है, तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है कि टब क्लीनिंग कैसे करते हैं। तो बस आप इसमें डाल दीजिए वो पाउडर और आपकी हो जाएगी टब क्लीनिंग। ये देखिए, ये हम गए। और इसी तरह से ये जो ग्लास है इसका, ये मेरा क्लीन था तो मैंने नहीं किया। अगर आपके पास में कोई स्प्रे है, कॉलिन है, तो आप उससे भी कर सकते हैं इसको क्लीन, या फिर आप विनेगर पानी में डालकर भी इसकी क्लीनिंग ग्लास की कर सकते हैं।